मैं बोल रही था चुप रहो। तो कैसे हैं आप लोग? बोलिए। हाँ ये कैसे मैं पढ़ता हूँ। फटाफट हम निकलने चाहिए। सवाल शुरू हो जाए करो। सब बाद में जॉब कर लेकिन अजून काम दिलं आले ना।
ले रहा है। सीधा नहीं या काही नाही त्याचे प्रेशर अरे प्रेशर से या काही दब जारी गेली कर मला चिन्ह नाही हां तो ना डायरेक्ट दब गड़ी है ना पानी चाहिए आज पानी कहाँ से वहाँ देखा भैया कुछ नहीं देखा है सबसे बड़ा गड़बड़ी हो लगी पनिया ले हमारा बैठना है चलो देखा इधर पता नहीं लगे
अभी खेल चला एक बार काटा